सो हेलो गाइस, मैं हूं देव प्रो एंड आप देख रहे हैं डेज टेक्निक। तो आज मेरा दोस्त आया था मेरे पास और वो ये दो स्पीकर देके गया, सेटेलाइट स्पीकर। उसके होम थिएटर के हैं ये। तो ये काम नहीं कर रहे हैं, बज नहीं रहे। तो मुझे पता नहीं इनके अंदर अभी क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इनको जल्दी से ठीक कर लेते हैं। तो मैं पहले इनको खोलूँगा, पहले खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, उसके बाद इसको ठीक करेंगे। ऐसे केस में ज़्यादातर वायर ही कटते हैं या फिर आईसी वाईसी उड़ गया तो क्या करें। उसने सिर्फ ये दोनों स्पीकर ही दिए हैं, तो बूफर जो था सब बूफर उसने नहीं दिया। तो जल्दी से खोल के देखते हैं इसको। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर कैसा माल मसाला है। ये वाला तो ठीक लग रहा है। मैं ना पहले स्पीकर चेक कर स्पीकर लगता है ये वाले वायर में प्रॉब्लम था। ये वाला भी मैं इन दोनों को अच्छी तरीके से सोल्ड कर लेता हूँ, तब शायद इसका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो वायर को छील लेता हूँ, उसके बाद इसमें फिर से सोल्ड कर दूँगा। बहुत पतले वायर से कर रहा हूँ मैं। ये वायर पूरे खराब हो चुके हैं, पूरे वायर्स खराब हो चुके हैं। हिला भी नहीं जा रहा, उनको खींच रहा हूँ तो टूट जा रहे हैं। देखिए खराब हो चुका है पूरा वायर। तो गैस मैंने एक नया वायर लेके आया हूँ, क्योंकि ये वाला जो है टूट जाएगा, पूरा खराब हो चुका है। ऐसे खींचूंगा तो टूट जाएगा, तो ये पूरा बेकार हो चुका है। मैं ऐसा एक और नया ले आया हूँ RCA के साथ। RCA का पोर्ट है यहाँ पे, दोनों सेम है, आप लोग देख सकते हैं। डिज़ाइन में थोड़ा अलग है लेकिन दोनों सेम है। तो मैं इसको जल्दी से यहाँ पे सोल्ड कर देता हूँ, उसके बाद स्पीकर तो ठीक होना चाहिए। मैं जल्दी से इसको यहाँ पे लगा देता हूँ पोलैरिटी चेक करके। तो ये वाला यहाँ पे लग जाएगा, ये वाला वायर थोड़ा छोटा पड़ गया यहाँ। अब ठीक है। कुछ ज्यादा ही गर्म हो गया। जो है अब मैं यहाँ पर जो है बैटरी का नेगेटिव एंड पॉजिटिव चेक करूँगा, मतलब लगा कर काम कर रहा है या नहीं। यहाँ पे सब काम नहीं हाँ काम कर रहा है, देख सकते हैं आप लोग। देखना स्पीकर हिलेगा। आवाज़ भी आ रही है। ये स्पीकर तो पूरा ओके हो गया, अच्छी तरीके से मैं सोल्डरिंग भी कर दिया हूँ। तो अब मैं इसको जल्दी से फिट कर देता हूँ। तो मैं इसको जल्दी से लगा लेता हूँ। तो ये वाला तो मैंने ठीक कर लिया, आप लोग देख सकते हैं, फिक्स भी कर लिया हूँ। एक बार और चेक करके देख लेते हैं काम कर रहा है या नहीं। तो जल्दी से बैटरी में रेडी कर लेता हूँ। आवाज़ आप लोग सुन सकते हैं। तो ये पूरा ओके हो गया है, इसको साइड में रख देते हैं। अब इस वाले में आते हैं, इस वाले में देखते हैं कैसा प्रॉब्लम है।
देख लीजिए, इसका तो वायर ही टूटा है। कैसे चलेगा या कैसे काम करेगा? लेता हूँ मैं, काम कर रहा है या नहीं। आप लोग आवाज़ सुनना। स्पीकर पूरा ओके है। इसका वायर मैं चेक कर लूँ, अगर पिछली वाले की तरह हो गया तो मुश्किल हो जाएगा। लगता है ये भी खराब है। तो ये वायर भी पूरा खराब, बेकार है ये भी। ये वाला जो है ये भी टूट गया, तो ये भी खराब है। मैं दूसरा वायर लेके आता हूँ। तो मैंने नया वायर ले लिया है, वैसा सेम वायर है, सिर्फ ये रेड कलर का है। मेरे पास ये पड़ा था इसलिए मैं दे दिया ऐसा। तो मैं इसको जल्दी से छील लेता हूँ। इसको छीलना भी बहुत बड़ी बात है। ये छील चुका है। मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ। अगर आप ऐसे वायर को छीलेंगे और एक में अगर ऐसा कोई, इसमें जब जो देख रहे हैं आप, ऐसा रेड कलर का कोटिंग है और इसमें कुछ कोटिंग नहीं है, तो घबराना मत, वायर आपका पूरा सही है। सिर्फ ये वाला जो है, ये वाला ग्राउंड है, इसलिए इसमें कोई कोटिंग नहीं है। बहुत सारे वायरों में ऐसा होता है। तो ये वाला जो है ये है पॉजिटिव, ये वाला जो है ये है नेगेटिव। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, पूरा वायर एकदम ओके है। तो हम इसको ही ऐसे बेंड कर लेंगे और इसको छीलना पड़ेगा। तो ये हमारा हो गया पॉजिटिव, नेगेटिव, ये हमारा हो गया पॉजिटिव। तो जल्दी से इसमें सोल्डरिंग आयरन लगा लेते हैं, उसके बाद इसमें भी फिट कर लेंगे। इसके पहले इससे हम गुजार लेते हैं इसको, नहीं तो भूल जाएंगे। यहाँ पे गांठ बांध लेंगे हम। छोटा हो गया, छोटा हो जा रहा है। यहाँ पे एक गांठ बांध लेंगे, ऐसा गांठ बांध लेंगे। हाँ, ये परफेक्ट है। तो मैं जल्दी से इसको सोल्डरिंग चला लेता हूँ इसके ऊपर। सोल्डरिंग पेस्ट को यूज़ करना मैंडेटरी है। इसके अलावा वायर में सोल्डरिंग करना बहुत मुश्किल हो जाता है। अच्छे से दिखाना। ये पूरा लग गया सोल्डरिंग। मैं यहाँ पे पोलरिटी फिर से चेक करके एक और बार लगा देता हूँ इसको। अब देख लीजिए आप भी। एक बार चेक कर लेता हूँ लगाने के पहले। काम कर रहा है, मैं जल्दी से इसको फिट कर लेता हूँ। तो ये भी पूरा फिक्स हो गया। आप लोग देख लीजिए, स्पीकर हिलेगा। तो ये दोनों ओके हो गए। देखो, मैं इन दोनों को बजा के भी तो नहीं दिखा सकता, क्योंकि उसने जो है वूफर नहीं दिया है। वूफर देता मैं तो बजा के दिखा देता, लेकिन बैटरी से चेक कर रहा हूँ तो पूरा ठीक है। ये दोनों ठीक हो गए। तो वी आर एंडिंग हेयर। आज के लिए इतना ही। जय हिंद एंड जय भारत।